राम राम जी सभी को। कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका अपने चैनल अनीता पांचाल व्लॉग्स में। सुबह के बज गए हैं 6:30 जिस टाइम से मैं अपना व्लॉग शुरू कर रही हूँ। और आज है शुक्रवार और मैं नहा ली हूँ, सिर धो लिया। आज शुक्रवार को मैं रखती हूँ व्रत संतोषी माता का। और बच्चे भी तैयार हो लिए हैं। देखो अब तैयार हो ली, बस खाना रह रहा और वो रहा लब्बू गिर गया। लब्बू वीडियो में आ गया गिरता होया। अरे डिलीट कर दे। नहीं कह रहा डिलीट कर दो, बता कर दो। गिर गया तो गिर गया, कोई बात नहीं। अरे प्लीज। और व्लॉग को पूरा देखा करो, कमेंट करके ज़रूर बताया करो कैसा लगा आपको। और आगे देखते हैं आगे की रूटीन आज की शुक्रवार की सारा दिन की। बने रहना व्लॉग में। और अब आज से मतलब कल से ही मैंने व्लॉग को शुरू कर दिया है। दोपहर के 1 बजे तक आएगा सभी के पास ही, ये फिक्स टाइम कर दिया है मैंने व्लॉग का। और बेल आइकन ऑन करके रखना ताकि सभी के पास नोटिफिकेशन। हाँ, बेल आइकन ऑन करके रखना, ये लब्बू का कहना है। और 1 बजे आपके पास अब व्लॉग पहुँच जाया करेगा, क्योंकि मैं पहले कभी किसी टाइम डालती थी कभी किसी टाइम, अब 1 बजे पहुँच जाएगा आपके पास। ये देखो अब क्या कर रही है। हेलो कर दे बाबू कुछ। राम राम। अरे यार चल ये तो सही आई। अब मैं हूँ रसोई में सुबह सुबह और बना रही हूँ लब्बू और अबनू के लिए रोटी चावल भी। तो ये स्कूल में लेके जाएंगे दोनों ही। इनका पेपर है, वैसे तो जल्दी आ जाते हैं ये, पर अब देखो अब लब्बू का दूध लब्बू के लिए और अबनू के लिए चावल। तो हम कर रहे हैं तैयारी रसोई में। रसोई में साफ नहीं आती क्लिप, इसलिए रसोई के बाहर खड़ी हूँ, अंधेरा आता है रसोई में। तो अब मैं लगी हूँ बच्चों के लिए खाना बनाने के लिए। तो बच्चे स्कूल के लिए तैयार हो गए हैं, सुबह जल्दी उठ लिए थे मेरे साथ ही। तो इनके लिए खाना बना रही हूँ अब। तो फिर खाना बनाने के बाद मेरी भी टेंशन ख़त्म हो जाएगी भाई। और कुछ आज माता का कीर्तन का प्रोग्राम हो गया घर में। मैया रानी ने एकदम ही प्रोग्राम करवा दिया आज कीर्तन का, क्योंकि फिर बच्चों को स्कूल भेज के फिर हम मार्केट जाएंगे। मैं और लब्बू के पापा सामान लेके आएंगे और मेरा काम भी सारा ही पड़ा है, एकदम तैयारी होगी आज। तो भाई माता रानी की इच्छा है, बस हम तो कुछ नहीं कर सकते। और आप सभी भी देखना आज का व्लॉग पूरा। और इनके स्कूल जाने के बाद ही फिर मैं फ्री हो गई थी बस। ये लब्बू ही निकाल रहा है क्लिप यहाँ से, तो कह रहा मम्मी चलो मैं बना देता हूँ क्लिप आपकी। और जोत बत्ती भी मैंने कर दी थी, इनके जाने से पहले ही कर दी थी। ये देखो चले गए हैं दोनों बच्चे। मैंने बना ली है अपनी चाय, बच्चे चले गए हैं, फिर मैं अपने लिए चाय बना रही हूँ। और लब्बू के पापा सो रहे हैं अभी। चाय मैं ही पीऊँगी क्योंकि व्रत भी है। और मैंने अपना एक ही कप बनाया है बस। ये देखो दिखता नहीं होगा साफ शायद। चाय पी लो आप भी सभी सुबह की। ये देखो गरम गरम चाय। अब मैं लगी हूँ कपड़ों की तय करने, क्योंकि वही कीर्तन की तैयारी हो गई थी। और फिर मैं कपड़ों की तय करने लगी थी जल्दी जल्दी, मेरा काम निपट जाएगा। और फिर कीर्तन की भी तैयारी हो ही गई थी, बस सामान ले आए थे हम। और वही आगे माता का कीर्तन भी देखना आप। और नवरात्रों में माता रानी सभी की मनोकामना पूरी करे भाई। जिसको व्लॉग अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो भाई वीडियो को। आप सभी से रिक्वेस्ट है ये।
तो प्लीज़ सभी वीडियो को शेयर किया करो और व्लॉग को पूरा देखा करो। आगे देखना आप माता का कीर्तन।